जाने दो ना भाई। यही खड़ा रहे मेरे लोग, यही खड़ा रहे मेरे लोग आएंगे। कहीं देखा? अरे पुलिस! आए तू तो गया बेटे। हाथ ऊपर करो। ये ले वीआईपी ट्रीटमेंट, ये ले, ये भी ले, ये ले वीआईपी ट्रीटमेंट। ये ले, ये भी ले। कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। हो गई ना हवा टाइट। सरेंडर कर दो। ये ले, ये भी ले, ये ले वीआईपी ट्रीटमेंट। हो गई ना हवा टाइट। कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। बहुत हो गया। पकड़ो, अच्छा जाने पाए। हो गई ना हवा। ये ले वीआईपी ट्रीटमेंट, ये ले वीआईपी ट्रीटमेंट। सरेंडर कर दो। हो गई ना हवा टाइट, हो गई ना हवा टाइट।
बचकर न जाने पाए। यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए, ट्रेन नंबर 2100 ITA सुपरफास्ट एक्सप्रेस कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर आने वाली है।